आज मुझे अपनी ट्रक का रिपेयर कराना है जो कल हादसे में जाके ठुक गया था। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास दुबे और मैं एक काल्पनिक दुनिया का बस ड्राइवर हूँ। तो दोस्तों, आज मेरा जो ट्रक था जो कल भिड़ गया था उसको रिपेयर कराने के लिए ले जाना था। तो मैं इसको बहुत कोशिश के बाद निकाल लेता हूँ और निकालने के बाद मैं रिपेयर शॉप की तलाश में लग जाता हूँ। लेकिन कुछ देर ड्राइव करने के बाद मुझे पता चलता है कि यहाँ आसपास कहीं भी रिपेयर शॉप नहीं है। रिपेयर शॉप है 50 से 60 किलोमीटर दूर और मुझे वहाँ तक जाते जाते मेरा पेट्रोल भी ख़त्म होने लगता है। फिर मैं देखता हूँ कि एक पेट्रोल पंप पास ही में है, लेकिन मैं वहाँ पहुँच नहीं पाता हूँ, मेरा पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। अब अगले एपिसोड में हम लोग इसको धक्का मार के ले जाएंगे पेट्रोल पंप तक।